पे ब्राउन वाइट लूँगा और फिर ब्राउन कर लेना। उसको एकदम स्ट्रेट कर देना आपको। उसके बाद ये जो आपका जो नाखून है, नेल है, उसके मुताबिक यहाँ पर साइज़ ले लूँगा, क्योंकि जो ये इसका साइज़ है ऑलमोस्ट इतना ही है। जो ब्लैक है वो थोड़ा मिडल में आ रहा है, तो मैं उसको भी थोड़ा कट कर लूँगा, बीच में जोड़ देगा। और यहाँ पर मैं उसको सेम लेके लूँगा। जैसे हमने स्ट्रेट काट लिया है। उसके बाद ये जो अजय 45 कनेक्टर है उसके इस तरफ से नहीं, अगर आप इस तरफ से करेंगे तो उल्टा चला जाएगा। आपको इस तरफ से आपको यहाँ पर आपको केबल को इंसर्ट करना है। यहाँ पर मैं केबल को इंसर्ट कर रहा हूँ।